हंस जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है, किसी को आपसे इम्पोर्टेंट बात करना है, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो हंस जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। हंस जी, आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा, कोई आपसे नाराज़ हो जाएगा। सो हंस जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। हंस जी, आपसे किसी को अर्जेंट बात करना है, इसलिए आपको बार बार कॉल कर रहा है और आप फ़ोन नहीं उठा रहे हो, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए।